जी डक खड़ी हैं बाहर। आगे जाता हूँ तो पानी में चली जाएंगी। देखें जैसे उन्होंने मेरी आवाज़ सुनी है ये पौन में चली गई। मर्जी है भाई डक की। घोंसले बनाए हैं क्या चिड़ियों ने? ऊपर घोंसले हैं। वो जो घोंसले में कहता था ना वो घोंसले 2 लग गए हैं। ये देख ये 1 2 बहुत ही प्यारे घोंसले हैं। फ्रेश और न्यू घोंसले हैं।